भाई तूने ही तो कहा था गूंगे लड़के से मिलना। हाँ भाई कहा था। वो बैठा है भाई, मिल लो। ठीक है भाई तुम जाओ। भाई यार मुझे यार 500 रुपए दे दे उधार। अच्छा ले भाई। ठीक है भाई आ गए। इसका फोन आ रहा है यार। सरपंच जी क्यों कर रहे हैं फोन भाई? हाँ सरपंच जी ठीक है आ रहा हूँ आ रहा हूँ। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। इस गूंगे लड़के का पैसा क्यों नहीं दे रहा तू? अरे सरपंच जी मैं तो दे देता, इसने मांगा ही नहीं मुझसे। क्यों रे, मांगे क्यों नहीं तूने इससे पैसे? क्यों